हेलो दोस्तों, यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब करें, क्लिक बेल को प्रेस करें ताकि सारा नोटिफिकेशन आपको मिले। यह आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ग्रुप डी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है 2015 का पार्ट 2। साइटोप्लाज्म जो सेल का होता है वो क्या करेगा? प्रोटोप्लाज्म आउटसाइड न्यूक्लियस है, प्रोटोप्लाज्म इनसाइड न्यूक्लियस, प्रोटोप्लाज्म प्रेजेंट बिटवीन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन आउटसाइड न्यूक्लियस, लास्ट में है आउटसाइड प्रोटोप्लाज्म। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, जो कि प्रोटोप्लाज्म इनसाइड न्यूक्लियस। फिर है व्हाट इज माउथ ऑफ ए रिवर? रिवर का माउथ को क्या बोलते हैं? ठीक है, यह रिवर का माउथ क्या होता है? तो पहला ऑप्शन दिया रिवर्स फॉलिंग इनटू सी विच डू नॉट मेक डेल्टा, वैसा नदी जो समुद्र में गिर रहा हो डेल्टा नहीं बनाता हो। फिर जो रिवर का वैली है वो सेपरेट करता हो डेल्टा सी को। फिर जो क्लोज्ड माउथ होता है, जो रिवर होता है उसका मुंह बंद कर दिया जाए बालू के जरिए। फिर चौथा है इनकी जो मंथ ऑफ लैंड है वो बढ़ जाए। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इस केस में? माउथ जो है नदी का वो बालू से भर जाए। 22 का सी। जब कंपनी रूल था तो कौन से इसमें से अपॉइंट किए गए चीफ जस्टिस बंगाल हाई कोर्ट के? ठीक है, पहला है इलास एम्फी, दूसरा है लेम्पेस्टर, तीसरा हाइट, चौथा है बेरल लास्ट। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा लियाज एम्फी। Which among the following ruler was the great supporter of Mayan Buddhism? इसमें से कौन से रूलर थे जो कि बहुत बड़े सपोर्टर थे मयान बुद्धिज्म के? ग्रोंडो, फेरेनिस, सुस्त्र, कनिष्का, फिर है चारक। तो सही ऑप्शन हो जाएगा आपका सुश्रुत। फिर इसमें से विच ऑफ द फॉलोइंग पोस्ट मुगल रूलर वाज नोन एज रंगीला? कौन सा ऐसे मुगल एम्परर था जिसको रंगीला के नाम से भी जाना जाता था? शाह आलम II, मोहम्मद शाह, अहमद शाह, जहांगीर शाह। ठीक है, तो इस केस में सही ऑप्शन हो जाएगा आपका मोहम्मद शाह को रंगीला भी बोला जाता था। ठीक है, फिर इसमें से कौन सा ऐसा ग्रास है जिसको कि आप एलिफेंट ग्रास बोलते हैं? ठीक है, पेरियारी, फिरेस्टिप्स, सवाना, लेनोस। तो सही ऑप्शन हो जाएगा इस केस में आपका सवाना। फिर है उसके बाद विच ऑफ द फॉलोइंग द करेक्ट टाइमिंग ऑफ ए क्लॉक विच ऑफ द फॉलोइंग इज यूज्ड एज ए ऑसिलेशन साइकिल? इसमें से कौन सा करेक्ट टाइमिंग होता है क्लॉक का जो कि यूज किया जाता है ऑसिलेशन साइकिल के लिए? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है इस केस में आपका स्टील, फिर दूसरा प्लेटिनम, फिर इन्वेक्स, चौथा है टंगस्टन। तो सही ऑप्शन हो जाएगा इस केस में प्लेटिनम। फिर है उसके बाद इन पीरियोडिक टेबल क्लोरीन, ब्रोमीन आर केप्ट इन द सेम पीरियड बिकॉज both are gases, both are colored, both have 7 electrons in its outermost shell, both are oxidizing agent। तो सही ऑप्शन हो जाएगा कि यहाँ पे जो पीरियोडिक टेबल होता है क्लोरीन और ब्रोमीन को उसको सेम पीरियड में रखा जाता है क्योंकि दोनों का 7 इलेक्ट्रॉन होता है उनके आउटर मोस्ट सेल में। तो इस केस में जो आपका सी ऑप्शन है ये सही ऑप्शन। फिर उसके बाद जो है जो ओल्डेस्ट स्टेच्यू है बुद्धा का जो ह्यूमन के फॉर्म में है वो रिलेट करता है किस आर्ट स्टाइल को? गंधार को, मथुरा को, पाल को, गुप्ता को। तो सही ऑप्शन हो जाएगा मथुरा को वो रिप्रेजेंट करते हैं। फिर अंडर सार्क प्रोग्राम जो था जिसमें कि SAF गेम को पहली बार ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है, तो वो कौन से टाइम को पहली बार ऑर्गेनाइज हुआ था? साफ में। ठीक है, तो इस केस में हो जाएगा 1964, 1974, 1984, 1994। सही ऑप्शन है 1984। फिर कौन सा आर्टिकल जो है भारतीय संविधान में जहाँ पे कि राइट जो होता है पार्लियामेंट का ताकि वो फॉर्म कर सके नया स्टेट, तो उसके लिए बाउंड्री को चेंज करना पड़ता है पुराना बाउंड्री को, किस आर्टिकल में ये चीज बताया गया है? तो आर्टिकल 1 में, आर्टिकल 2 में, आर्टिकल 3 में, आर्टिकल 4 में। तो सही ऑप्शन हो जाएगा इस केस में आर्टिकल 3 में है। फिर इफ ए क्लॉक बेस्ड ऑन पेंडुलम स्प्रिंग इज टेकन टू मून देन इट
मूव स्लोली, तो क्या अगर बोलता है कि क्लॉक है, अगर उसको हम उसका क्लॉक का जो पेंडुलम है, स्प्रिंग है, उसको अगर मून में ले जाए तो क्या होगा, वो बहुत स्लोली घूमेगा या फास्ट घूमेगा, या वो सेम टाइमिंग दिखाएगा, या कंप्लीटली स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा। तो इस केस में क्या हो जाएगा, वो स्लोली मूव करेगा। क्या होगा, स्लोली मूव करेगा। फिर है उसके बाद है आपका कि कौन सा, हु इज द प्रेजेंट कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, यानी CAG कौन है? विनोद राय है, राजीव मिशारी है, हरदीप सिंह पुरी है, सुभाष चंद्र गर्ग है। तो इस केस में आपका जो सही ऑप्शन हो जाएगा राजीव मिश्री हो जाएंगे। हु वाज दादाजी कोंडदेव? दादाजी कोंडदेव कौन थे? फादर ऑफ शिवाजी थे, मैटरनल अंकल ऑफ शिवाजी थे, टीचर ऑफ शिवाजी थे, पेशवा ऑफ शिवाजी थे। तो पेशवा ऑफ पुणे थे। तो दादा कोंडदेव जो थे वो थे, टीचर थे शिवाजी के। फिर इसमें से कौन, विच ऑफ द फॉलोइंग डज नॉट रिप्रेजेंट बुद्धा आर्ट? इसमें से कौन सा है जो बुद्धा आर्ट को रिप्रेजेंट नहीं करता? स्तूप, चरित्र, चित्र है, उसके स्तूप हो गया, चित्र हो गया, उसका विहार हो गया, मेमोरियल माइनर हो गया। तो सही ऑप्शन हो जाएगा मेमोरियल माइनर जो होगा वो रिप्रेजेंट नहीं करता है। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा आरआरबी का, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का, ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का 2015 का पार्ट 3, वो 10 बजे आएगा, 1 घंटे के बाद।